याद किया है, प्लीज पिक अप द फोन नेम रिंगटोन। हेलो दोस्तों, अगर आपको रिंगटोन अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और रिंगटोन को लाइक करें। ऐसे ही रिंगटोन बनवानी है तो अपना नाम कमेंट में लिखिए, हम आपको ऐसे ही वो रिंगटोन बना देंगे आपके नाम की। अगर आपको रिंगटोन अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करना और शेयर जरूर करना।